जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में आप देख सकते हो कि हम आपको लाइव मनाजर दिखा रहे हैं कि ये एक बंदे जो हमारे गांव में बंधा हुआ है, अगर ये टूट गया तो हमारा जो घर, हमारा जो गांव है वो सब डूब जाएगा। नाज़रीन करामी, हम जो है बहुत मुश्किल में नाज़रीन करामी, अब बस दुआ करें ये टूट न जाए यार। टूट गया, भागो यार भागो। नाज़रीन करामी, हम जो है ना बहुत जो है ना मुश्किल में, नाज़रीन करामी हमारी मदद कर दें। इसलिए दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हो कि हमारा जो बंद है वो टूटने जा रहा है। अस्तगफुरुल्लाह, तौबा तौबा। नाज़रीन करामी, अगर आप सच्चे मुसलमान हैं तो हमारे लिए दुआ करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमें माली इमदाद मिल सके, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे लिए। अल्लाह हाफिज़।